गर्मा गर्म फिश फ्राई की वॉइस सुनकर के तो मुंह में पानी आ ही गया होगा। चलिए आज हम बनाने वाले हैं एक ज़बरदस्त क्रिस्पी और टेस्टी फिश फ्राई, जो बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ घर पर रेस्टोरेंट स्टाइल में हम बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मछली लेना है। मैंने यहाँ पर पढ़नी मछली लिया है बड़े साइज़ का, और इसके बाद यहाँ पर 1 चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच यहाँ पर हल्दी पाउडर, 1 चम्मच नमक, 1 बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और 1 चम्मच यहाँ पर ठेचा, यानी इस पर मिर्ची, धनिया और अदरक और लहसुन का कुटा होता है, उसे डाल दिया है। साथ ही आधा नींबू का रस ले लिया है, इसी में निचोड़ देना है। और थोड़ा हल्का सा अगर आपको रिक्वायर हो तो 1 चम्मच के आसपास पानी डाल दें। और अगर आपको लाल लाल वाली फ़िश फ्राई खानी है, ये ऑप्शनल है पूरी तरह से, तो ये है फूड कलर, मैंने बस 1 चुटकी डाल दिया है। और सभी को बढ़िया से मिक्स कर लेना है, मछली के ऊपर बढ़िया से कोट कर लेना है। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे आधा से 1 घंटा इस तरीके से मैरिनेट होने के लिए रख सकते हैं, और अगर टाइम नहीं है तो भी कोई बात नहीं, बस चारों तरफ से बढ़िया सा मसाले इसके ऊपर कोट हो जाने चाहिए, नहीं लिपट जाने चाहिए। बेस्ट फिश फ्राई रेसिपी के लिए ये स्टेप बहुत ज़रूरी है, तो इसे ज़रूर फॉलो करें। आप किसी और भी मछली का यूज़ कर सकते हैं एज योर चॉइस या फिर एज योर टेस्ट, लेकिन फ़िश फ्राई में जो फ़िश मसाले मैरिनेशन जितनी अच्छी होगी ना, उतनी ही बढ़िया फ़िश फ्राई आपकी तैयार होगी, उतना टेस्टी बनता है। तो अब एक कढ़ाई या पैन ले लें और उसमें बस ज़्यादा तेल नहीं, 2 से 3 चम्मच तेल डालना है। और आप देखेंगे कि फ़िश फ्राई बाहर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से जूसी हो गई है, एग्जैक्टली वैसे ही जैसे रेस्टोरेंट स्टाइल फ़िश फ्राई होती है। और इसे हमें दोनों तरफ से फ्राई करने में यानी तलने में ज़्यादा वक्त नहीं लगा है, बस मैंने इसे मीडियम फ्लेम पर इसे फ्राई कर लिया है। 3 से 4 मिनट के अंदर तैयार हो गया। अब आप चाहें तो इसके ऊपर से थोड़ा सा चाट मसाला छिड़क दीजिए या फिर नींबू का रस हल्का सा निचोड़ दीजिए, तो बस तैयार है आपकी क्रिस्पी फिश फ्राई। इसे आप ऑनियन रिंग्स या हरी चटनी या फिर दाल चावल के साथ इंजॉय कर सकते हैं। ट्रस्ट मी, एक बार ट्राई करोगे तो ये आपकी इजी फिश फ्राई रेसिपी आपके घर की फेवरेट बन जाएगी। तो दोस्तों, ये थी मेरी क्रिस्पी फिश फ्राई रेसिपी इन हिंदी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप अपना सजेशन और फेवरेट रेसिपी कमेंट में लिख सकते हैं। और टेस्टी रेसिपीज़ के साथ तब तक के लिए खुश रहिए, हेल्दी रहिए और इन्जॉय कीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिए, खाइए, बनाइए और खुश रहिए। बाय बाय।